ये देखिए LG इन्वर्टर मॉडल है। तो इसमें लो कूलिंग की शिकायत है। कस्टमर ने फ़ोन किया था कि भैया लो कूलिंग कर रहा है। तो अभी हमने चेक किया तो ये देखिए यहाँ से हमको ऑयल दिखा है, लेकिन अभी हम इसमें क्या करेंगे, पहले प्रेशर डालेंगे, फिर इसमें लीकेज देखेंगे प्रॉपर यहीं पे है, और फिर इसको हम लीकेज चेक करने के बाद इसका गैस डालेंगे। देखते हैं, पूरा प्रोसेस करते हैं। और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, चैनल को पूरा बने रहिए वीडियो में। तो अभी देखिए ये हमने नया चार्जिंग लाइन लगा के, और ये देखिए गैस अभी हमने इसमें डाली। हमने गैस डाला, प्रेशर नहीं, कभी गैस। ठीक है, ये देखिए बुलबुले उठ रहे हैं। ये देखिए देखें बुलबुले उठ रहे हैं। तो अब इस ड्रायर को चेंज करेंगे, फिर गैस डालेंगे। नहीं तो आइए पूरा प्रोसेस देखिएगा, पूरा बने रहिएगा। देखिए ड्रायर हमने चेंज कर दिया है। ड्रायर का वीडियो इसलिए नहीं बना पाए कि हेल्पर हमारा खाना खा रहा है। तो अब ड्रायर चेंज करने के बाद इसको वैक्यूम पे लगाएंगे। तो देखिए अभी ये हम वैक्यूम कर रहे हैं। अभी करीब 20 मिनट से 25 मिनट ये वैक्यूम होगी। अच्छे लग रहे हैं मुझे। तो अभी देखिए फाइनली हमने गैस को डाल दिया है। हेल्पर अभी बनियान में था तो ये कपड़ा पहनना था, तो फिर भी हमको वीडियो बनाना पड़ा, वो गैस डालने का हमने नहीं। तो अभी देखिए हमारा प्रेशर देख रहे हैं आप, इसमें 0 से 5, क्योंकि 8600 गैस है, इसका ज़्यादा प्रेशर शो नहीं करता। इन्वर्टर फ्रिज है और हीटिंग थोड़ी थोड़ी चालू हो गई है। बस ड्रायर भी हमारा बोलने लगा है। एसी नहीं है, रेफ्रिजरेटर है। तो जिन भाइयों ने अभी तक कूलिंग देखिए बिल्कुल हल्की स्टार्ट हुई है अभी। तो जिन भाइयों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर एंड बेल आइकन ज़रूर दबाएं। सेटिंग भी हम का इसको थोड़ी सी सही कर दें। तो कुछ चीज़ें वीडियो में नहीं हम दिखा पाए, तो उसके लिए हम आपसे क्षमा चाहते हैं। नमस्कार।